A few moments later. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं फ़ारूक असलम और आप देख रहे हैं फ़ारूक टेक ग्रिप। चलें आए इन्वर्टर को खोल के देखते हैं कि इसमें से शोर क्यों आ रहा है और ठीक करते हैं। अब हमने जो है इसके ऊपर से हटा दिया है, मैंने इसको हटा दिया है। मैंने एक के ऊपर जो है टेप लगा दिया है कि ये शॉर्ट ना हो। आप अगर दोनों पे टेप लगा दें तो बेहतर है। अब मैं जो है इसको निकाल लूँ तो हम जो है आ गए यहाँ पे। अब मैं इसको ले आया हूँ, इसको अब हम खोलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इन्वर्टर का एग्जॉस्ट फैन है और इसके अंदर एक छोटा सा एक क्लिप होता है, सी क्लिप कहते हैं या सर क्लिप कहते हैं। तो इसको आपने ध्यान रखना है, ये नाजुक भी होता है प्लस ये इतना छोटा होता है, निकालते हुए ये उछलकर गिर जाता है। ये अभी देखें, ये मुझसे स्लिप हुआ है, आपने इसका ध्यान रखना है। अगर ये उछलकर गिर जाए तो फिर ये आसानी से मिलता नहीं है और नाजुक भी होता है। अब ये आप देख सकते हैं कि इस हद तक मिट्टी है, अंदाज़ा करें आप। ये इसको हम साफ़ करेंगे अच्छी तरह। हमने बड़े ब्रश से जो है इन्वर्टर की सफाई की है, लेकिन जो छोटी जगह होती है वहाँ पे आप टूथ ब्रश ले लें। टूथ ब्रश से जो है आप इस तरह से साफ़ कर सकते हैं आसानी से छोटी जगहों पर। और अगर कहीं पे ब्रश भी ना पहुँच रहा हो तो वहाँ पर जो है आप फिर कपड़े का इस्तेमाल कर लीजिएगा। अब हम मशीन ऑयल डालेंगे। इस एल्फी की खाली बोतल अंदर सिंगर मशीन ऑयल डाला हुआ है। ये हम एक एक या दो दो ड्रॉप डालेंगे दोनों साइडों पर। लगाते हुए भी आपने बहुत ध्यान रखना है इसको आराम से, सी क्लिप को। अब हम एल्फी लगाएंगे उसका स्टिकर चिपकाने के लिए। अब हम एल्फी लगा रहे हैं और ये आपने किनारों पे लगानी है, एल्फी कहीं अंदर ना चली जाए।
बाकी जो है इसको फिट करके चला के आपको दिखाता हूँ। अब हम इसको वापस लगा रहे हैं, लेकिन आपने एहतियात करना है, तारों के अंदर जो है करंट आ रहा है क्योंकि अपने बैटरी से डिस्कनेक्ट नहीं किया, तो आपने लगाते हुए बहुत ध्यान रखना है, ये लगाते और उतारते हुए आपस में शॉर्ट ना हो, इसीलिए आप दोनों साइडों पे टेप कर लिया करें। मैंने एक साइड पे किया है क्योंकि मुझे पता है, लेकिन आप दोनों साइडों पे किया करें। अब हम चेक करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह, बाप आवाज़ सुन सकते हैं, अब देखें माशाअल्लाह। चलें, ये ज़बरदस्त हो गया है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इंशाअल्लाह ताला दोबारा मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।